तो आज हम बना रहे चिकन बिरयानी अपने वे में। पहले ना हम अनियन को गोल्डन ब्राउन फ्राई करके निकाल लेंगे। फिर इसमें चिकन, जिंजर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट, हल्दी, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, खड़ा मसाला, दही और धनिया पुदीना डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद आपको जो चिकन बिरयानी मसाला आप यूज़ करते हो घर में, जो आपको अच्छा लगे वो डाल दो। फिर हम आलू और वो जो हमने फ्राई किया था ना अनियन गोल्डन ब्राउन, उसको ना हम डाल के मिक्स करके पका लेंगे। 90% पका लो। फिर उसके बाद हम चावल बॉईल करने रखेंगे। उसके लिए हम खड़े मसाले पानी में और धनिया, ऑयल ये सब डाल के इसको 80% कुक कर लेंगे चावल को। फिर हम इसको दम पे रख देंगे। 15 to 20 मिनट्स दम पे रखना है। बहुत ही इजी वे है चिकन बिरयानी बनाने का। ये लो रेडी हो गया हमारा चिकन बिरयानी।